हेलो दोस्तों, बहुत दिनों बाद मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था क्योंकि मेरा जो पुराना दुकान से मैंने नया दुकान से शिफ्ट हो चुका हूँ। आप देख सकते हैं ये मोटर वाइंडिंग चल रहा है, ये मशीन है। अब मैं कोशिश करूँगा 2 दिन की एक वीडियो में डालने की ज़रूर कोशिश करूँगा। ये मेरा नया दुकान में शिफ्ट हो चुका हूँ। तो मेरा नया दुकान आपको कैसे दिख रहा है आप कमेंट करके मुझे बता सकती हो। मेरा जो पुराना दुकान है उसे मैं आपको दिखाती हूँ। वहाँ पे मेरा पुराना दुकान था। इस दुकान से मैं इस दुकान में शिफ्ट हो चुका हूँ।